बढ़ गए। देखा Marked a location. भाई इतना जल्दी क्यों जाते थे? वो अभी आया वो बेटा रे हो इतना जल्दी क्यों? डर मैं वही इतना जल्दी मुझे लगा जा रहे हो मार तुम दिया अभी। क्या दोनों को मार दिया ना ऊपर बंदा ऊपर। हाँ ऊपर अरे कॉल दो यार Awesome. भाई अकेला Watch अकेले out. लड़ रहे। अच्छा ऐसा बोलो ना मार्क मार्क Watch out. ये रहा Okay. अरे कोई दिक्कत नहीं भाई गलत खेल रहे हैं ये तो सब गेम। Awesome. तुम लोग मार्क क्या कर रहे थे? इधर अभी न्यू प्लेयर है हमको यार। वे लोग बहुत हरामी प्लेयर है जो मार्क कहीं और ही करते मारते कहीं और ही। स्कूल में भी बंदे भाई गन नहीं मिली भी हमको तो अभी तुम लोग कम करे यार। हट बे स्कूल में भी बंदे मैंने कहाँ लूट किया तो लूट के जाते हैं ना आराम से। गन के बंदे हैं इधर। स्कूल में भी बंदे भाई मैं तो लूट ही नहीं। हाँ चलो अरे गन मिल अगर गया तुम भाई तुम पूरा सर्वर खत्म कर दो। जाओ भाई गन लूट लेने दो भाई हेलमेट तो वेस्ट नहीं है। I got supplies. अरे बस भाई यहाँ पे भाई यहाँ पर मौसी ने खाली हेलमेट करो। कुछ तुम भी क्या मेरे पे अभी तक सिर्फ डीपी और 6x ही मिला है। और क्या चीज़ें बस मरना मत डाल दिया ये अंकल अकेला है क्या? और है क्या? हाँ यार मैं चला गया। Enemies ahead. जवाब नहीं देते हो भाई। मैं Marked a तुमको location. और है क्या तुम नॉक होने का बोलते हो भाई क्या है? चलो आ जाओ मैं भी आ रहा। अबे गाड़ी है ऊपर तो पहाड़ी पे एक दिख रही है। एक नंबर ये तो प्रो बंदे भाई सब अपनी टीम में। संदीप वर्मा नाम था इसका। रुको मैं दूसरी साइड से जा रहा हूँ ठीक है फुल ऑपोजिट। जो नॉक वाला फिनिश किया ना कहाँ पहाड़ी पे है क्या? Watch पहुंच गया out. उनकी मैं उनकी गाड़ी पे पहुंच तो आ जाओ मैं उनकी गाड़ी पे पहुंच गया। हाँ 3x चाहिए मुझे। Marked a location. नहीं है पहाड़ी पे कोई नहीं है। भाई अग्रेसिव गेम प्ले। हाँ है 3x ले लिया क्या 3x? अच्छा चलो ओजी मिल गया। केला है वो चलो निकलते इसकी गाड़ी लेके अपार्टमेंट जाते हैं। मेरे स्कूल में है ग्रीन कलर के एक ड्रेस वाले को मार दिएगा। एक बंदा है ना उसने ग्रीन कलर का ड्रेस पहना है। आ जाओ घुसते डायरेक्ट अंदर दिखेगा सब दिखेगा। कहाँ पर है ये लूटा ही आ जा बे भाई मैं बहुत बिठा लो भाई। भाई बंदे तुम लूट रहे हो। मैं ये दो घर कहाँ स्कूल के अपार्टमेंट जल्दी बताओ।
Marked a location. अरे अपार्टमेंट फाइट चालू है। मैं पे एमओ नहीं है, पहले बता रहा हूँ बहाना नहीं। भाई हाँ मेन बिल्डिंग में ही फाइट चालू है ना? नहीं, नीचे चालू है, नीचे चालू है बाजू। आदत Watch out! अलग लेवल की। बाजू वाले बिल्डिंग में आए बंदे। उसको तो मैं अकेला देख लूंगा। तेरा भाई 1v4 करेगा फिर। हाँ, बाजू वाली में है, एक का तो आ रहा है कुछ। यार ये तो बहुत दिखा भाई, डीपी नहीं चुके हाथ में। ओ भाई, बॉट को एक हेड मारा खाली। अरे यार, अबे अपने बिल्डिंग में आ गया ये तो। बहुत है बहुत है। Watch out! अरे यार तो पहले ही मार दे रहे थे। एक नॉक दो क्या? एक नॉक दे रहा, ठीक है। 3 2 Let's go! बच गया। इधर ही Watch खिड़की out! पे एक ऊपर वाली, एकदम टॉप खिड़की पे मेरे साइड। ये Watch वाली out! निकला नहीं अभी तक भी, अभी तक नहीं निकला, अभी तक नहीं निकला। अरे बगी आ गई। अबे रुक गई मेरे नीचे। अरे पहले उसको मारो ना एक। Watch इधर नॉक, out! इधर नॉक। अबे ये Watch पत्थर out! पे नॉक। ये पत्थर पे एक नॉक Watch है। out! ऊपर वाले को नहीं मार सकते क्या अपन? इधर वाले को मारो। भाई कौन अरे भागा। उठा उठा टच कर जाएंगे। काम से टच करिए। कर दो यार। Awesome! अभी मैं स्मोक नहीं है यार, भाई स्मोक ही नहीं। अरे नहीं है था स्मोक। अरे